हे गाइस, नमस्ते एंड वेलकम टू ऑल अबाउट लाइफस्टाइल। दिस इज श्रद्धा। होप एवरीवन इज डूइंग गुड। अगर आप मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो मैं जल्दी से बता दूं, यहाँ पे मैं सारे DIY, होम डेकोर और इंटीरियर रिलेटेड वीडियोस बनाती हूँ। अगर आपको ऐसे वीडियोस देखना अच्छे लगते हैं देन प्लीज कंसिडर सब्सक्राइबिंग माय चैनल। और मुझे आप इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, जहाँ मैं डेली अपडेट देती रहती हूँ अबाउट माई DIY प्रोजेक्ट, होम डेकोरेशन आइडियाज और इंटीरियर फोटोग्राफी भी मैं वहाँ शेयर करती हूँ, तो वहाँ मुझे फॉलो करना नहीं भूलेगा। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है मेरा पिटारा and all the links are in the description box, तो जरूर चेक करिएगा मेरा Instagram handle and Facebook। Now let's talk about today's video. Today's video is a DIY project जहाँ पे मैंने 3 आइडियाज शेयर किए हैं। बहुत ही सिंपल सामान से बहुत ही अच्छे DIY आइडियाज बनाए हैं। शेल्फ है और ज्वेलरी ऑर्गेनाइजर है जो बहुत ही इजीली बनाया जा सकता है, कोई भी बना सकता है और मिनटों में बन जाएगा, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। चलिए अब हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। So guys, in your free time, if you want to make some creative DIY wall shelves, I have a unique idea for you guys, जहाँ पर मैं यूज़ करने वाली हूँ पॉप्सिकल स्टिक्स, जिन्हें हम आइसक्रीम स्टिक्स भी कहते हैं। उससे हम बहुत ही डिफरेंट और यूनिक सा वॉल शेल्फ बनाने वाले हैं। और ये आइसक्रीम स्टिक्स आपको ईजिली अमेज़ॉन पर भी मिल जाएंगी। मैंने ये लोकल स्टेशनरी मार्केट से लिए हैं। अराउंड 5 to 6 पैकेट्स लगे हैं मुझे ये आइसक्रीम स्टिक्स के। तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर एक माउंटेन शेप दे रही हूँ आइसक्रीम स्टिक से। एक बार जब ये परफेक्ट शेप बन जाएगा हम इसे स्टिक कर देंगे और इसके बाद इसमें और आइसक्रीम स्टिक्स स्टैक करते जाएंगे। तो आप देखते जाइए आगे मैं किस तरीके से बना रही हूँ। तो गाइस, जब एक बार परफेक्ट शेप बन चुका है माउंटेन का आइसक्रीम स्टिक से, तो मैं इसे स्टिक कर रही हूँ फेविकॉल से। आप चाहे तो हॉट ग्लू गन भी यूज़ कर सकते हैं। एक एक ड्रॉप लगाना है और आइसक्रीम स्टिक को स्टिक करते जाना है। अब आप यहाँ देख रहे हैं कि मैं हॉट ग्लू गन से एक के ऊपर एक स्टैक करती जाऊंगी आइसक्रीम स्टिक्स को। तो इसी के ऊपर हमें इस तरीके से स्टिक करते जाना जब तक थोड़ा ब्रॉड ना हो जाए शेल्फ। तो इस तरीके से मुझे इसमें स्टिक करने के लिए 5 to 6 पैकेट्स लगे हैं। तो अभी मैंने यहाँ 2 पैकेट्स यूज़ किए हैं आइसक्रीम स्टिक्स के। तो अभी कुछ ज़्यादा थिक नहीं हुआ है हमारा शेल्फ, तो इसमें मैं और स्टिक करती जाऊँगी। इसे ब्रॉड करना है हमें। ओके, नाउ यू कैन सी कि हमारा शेल्फ एकदम तैयार है। ये काफ़ी यूनिक सा शेल्फ है, दिखने में बहुत अच्छा लग रहा है। और हम अब इसे हैंग करेंगे वॉल पे। ये थिकनेस के हिसाब से एकदम परफेक्ट है। इसमें मुझे 5 to 6 पैकेट्स लगे हैं। तो अब हम इसे हैंग करेंगे। हैंग करने के लिए मैं यहाँ पे बहुत छोटे छोटे नेल्स यूज़ करने वाली हूँ, क्योंकि नेल्स के बिना ये हैंग नहीं कर सकते हम। आप सोच रहे होंगे कि आप डबल साइड टेप वगैरह से हैंग कर दें, तो ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। किसी भी शेल्फ को टांगने के लिए नेल्स की ज़रूरत होती है। तो मैं यहाँ पॉइंट लगा रही हूँ ताकि मैं नेल फिक्स कर सकूँ और हम इसे हैंग कर देंगे। नाउ लेट्स सी द फाइनल लुक। नेक्स्ट DIY आइडिया इज़ ज्वेलरी ऑर्गेनाइज़र, जिसके लिए मैं ये MDF मटेरियल यूज़ कर रही हूँ। ये मैंने एक कारपेंटर शॉप से लिया है, फ्री ऑफ कॉस्ट मिल गया है। इनके पास बहुत सारे स्क्रैप में ये मटेरियल पड़ा रहता है। आप चाहें तो लकड़ी का प्लैंक, लकड़ी का टुकड़ा भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास ऐसा कुछ नहीं है तो मेरे पास ये अवेलेबल है, इसलिए मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। और इसकी कटिंग बहुत प्यारी है, दैट्स व्हाई आई एम यूजिंग दिस। अब हम इसे पेंट करने वाले हैं ये एक्रेलिक पेंट से। So let's just start painting it.
इट्स वेरी ब्यूटीफुल पेस्टल ब्लू कलर। तो ये कलर हमारा हो चुका है। अब मैं यहाँ ये प्लास्टिक एनिमल्स यूज़ कर रही हूँ। आपके किड्स के जो प्लास्टिक एनिमल्स होंगे जो आप यूज़ नहीं कर सकते, उन्हें अपसाइकिल करने का बहुत ही अच्छा तरीका है ये। तो आप ऐसे कोई भी रैंडम एनिमल्स चूज़ कर सकते हैं। तो अब मैं इन्हें स्प्रे पेंट करने वाली हूँ। आप चाहें तो एक्रेलिक पेंट भी यूज़ कर सकते हैं। तो इन्हें 2 कोट स्प्रे पेंट से ये इस तरीके के वाइट कलर में चेंज हो गए हैं। सूखने के बाद मैंने इन्हें कट किया है। नाउ फॉर कटिंग द एनिमल्स, मैंने यहाँ एक शार्प नाइफ का यूज़ किया है। आप अगर कट करें एनिमल्स को तो बिल्कुल केयरफुल होकर कट करिए ताकि आपको कुछ भी हार्म ना हो। कट करने के बाद एनिमल्स कुछ अजीब लग रहे हैं और इस तरीके के दिख रहे हैं। अब ये आधे कटे हुए एनिमल्स मैं ये बोर्ड के ऊपर स्टिक करूंगी और स्टिक करने के लिए हम यूज़ करेंगे हॉट ग्लू गन। तो मैं पहले एक बार इन्हें सेट करके देख रही हूँ कि किस तरीके से कौन सा एनिमल का पार्ट कहाँ पे बेस्ट सूट करेगा। एक रफ आइडिया के बाद हम इसे स्टिक करना स्टार्ट करेंगे। अब जब हमारा ज्वेलरी ऑर्गेनाइज़र एकदम रेडी है, उसे हैंग करने के लिए मैं ये हुक यूज़ कर रही हूँ। इसे भी मैं हॉट ग्लू गन से स्टिक करूँगी। अगर आपके पास ऐसा हुक अवेलेबल नहीं है तो आप इस तरीके का जूट रोप भी यूज़ कर सकते हैं, वायर यूज़ कर सकते हैं, कोई भी रस्सी वगैरह को यूज़ कर सकते हैं। हॉट ग्लू गन से उसको दोनों एंड पोर्शन को स्टिक कर दें बोर्ड पे और इसे हैंग कर सकते हैं। तो मैं यहाँ अब ये हॉट ग्लू गन की हेल्प से ये हुक को स्टिक करूँगी इसके ऊपर। इस बोर्ड पे आप टांग सकते हैं अपने नेकलेसेस, डेलिकेट ईयर पीसेस, वॉच, क्लचेस, जो भी आप हैंग करना चाहें इसमें हैंग कर सकते हैं एंड इट विल लुक वेरी ब्यूटीफुल। सो गाइज दैट वाज एवरीथिंग अबाउट टुडेज वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, मेरे DIY आइडियाज अच्छे लगे होंगे। अगर आपको अच्छा लगा है तो क्या कर रहे हैं, जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करिए चैनल, जिससे आगे की वीडियोस आप मिस ना करें। बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करिए ताकि आपको वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहें। और ये अपने फ्रेंड्स तक भी पहुंचाइए ये वीडियोस, लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।